क्या गाइस, आप भी डिकोडिंग वाईटी और रियल ग्रो की तरह साउंड इफेक्ट्स ढूंढ ढूंढ कर पागल हो गए, वो भी बिना कॉपीराइट के? तो आप बिल्कुल सही वीडियो में आए हो। आज की इस वीडियो में आपको बहुत सारे साउंड इफेक्ट दूंगा जो आपके चैनल को ग्रो होने में मदद करेंगे। तो गाइस, टेंशन मत लो, आज की इस वीडियो में आपको वो सारी चीज़ मिल जाएंगी जो आप इतने दिन से ढूंढ रहे हो। तो आज की इस वीडियो में मैं आपको कुछ ऐसे साउंड इफेक्ट्स देने वाला हूँ। इन सब की डाउनलोड लिंक आपको डिस्क्रिप्शन में मिल जाएगी। और गाइस, हाँ, वीडियो अच्छी लगी हो तो चैनल को लाइक और सब्सक्राइब जरूर करना। तब तक के लिए बाय बाय।